साथ संगत कैसे छतों पे दाने डालती है, पानी रखते हैं आप कि पक्षी आए चोगा चुन जाएं, पानी पी लें। वाह, पता नहीं कब से प्यासे पक्षी आके पानी पिएंगे। मई जून के महीने में तो खास करके दाना नहीं मिलता, सब सूख जाता है और आप उन्हें दाने डालते हैं। पता नहीं वो कौन सी दुआएं दे जाएं और पता नहीं कौन सी दुआ कब भगवान जी सुन लें। ये है, अगर आपने दान करना है तो इस तरह का किया करो।